हाय फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम हो गया मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की, तो आज मैं आपको सी पी प्लस में इसका एसी और बी एन सी डी सी कनेक्ट करके दिखाऊंगा। ये देखिए सी पी प्लस है सप्लाई। ये आपका जो ये एसी दिख रहा है लाइव और न्यूट्रल, ये हमारा एसी आता है। और ये यहाँ पे कॉमन में अपना ब्लैक वायर आती है और पॉजिटिव में रेड आती है। यहाँ पे जैसे आप स्क्रू देख पा रहे हैं, ये बीच में जो ये अपना अर्थ होता है। इसको लगाओ मत लगाओ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अपना हम एसी में कोई भी वायर यूज़ कर सकते हैं। लाइक जैसे ये एसी वायर है, स्टैंडर्ड कलर है, ठीक है। यहाँ से ये स्क्रूज का लूज़ करेंगे। अगर आप इसमें स्टैंडर्ड कलर के हिसाब से लगाएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट है। मान लीजिए कल को कोई नॉन टेक्निकल पर्सन भी अगर इसको वायर को चेंज करना चाहेगा तो वो कर सकता है। जैसे ये लाइव है और ये न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल में ब्लैक चलता है, तो हम न्यूट्रल में ब्लैक ही लगाएंगे। ये हमारा पॉजिटिव है लाइव, इसका भी कलर स्टैंडर्ड है रेड। वैसे आप इसमें कोई भी वायर यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये हमारी सप्लाई रेडी हो गई है। अब इसमें जैसे हम कनेक्टर केबल बनाएंगे एसी का और डीसी का, तो हम यहाँ पे इसका कॉमन दे देंगे, रेड यहाँ पे दे देंगे पॉजिटिव में, और कॉमन में ब्लैक लगा देंगे। इस वजह से हमारी सप्लाई डन हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच।